अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे, उनके बर्ड्स और कारोबारी मामलात भी ठीक ठाक होंगे। आज मैं सब प्यारे भैया को अपने सेटअप का थोड़ा सा विज़िट करवाना चाह रहा हूँ। ये देखिए माशाल्लाह अल्बिनो ब्लैक आई का पेयर है बड़ा, और माशाल्लाह चिक्स जो हैं 4 वो सेल्फ हो चुके हैं। इनमें 2 अल्बिनो रेड आई और 2 ब्लैक आई हैं, अल्बिनो ब्लैक आई। तो माशाल्लाह ये देखें ग्रोथ भी माशाल्लाह इन्होंने बहुत अच्छी की है, बच्चों को बहुत अच्छे से पाला है। साइज़ वगैरह भी देख सकते हैं, इनकी रंगत वगैरह भी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह ज़रूर बोलें और मेरी वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। और मैं आपको आगे दिखाता हूँ अपने और पेयर। ये देखें भाईजान, ये आपको ना दिखाने का मकसद पूरे सेटअप का थोड़ा सा व्यू दिखाना चाह रहा हूँ, किस तरह का मैंने सेटअप बनाया हुआ है। ये देखें ये केज 1.5 ज़रबे 2 का ये साथ लगे हुए हैं 4 पोर्शन। उस साइड पे भी 1.5 ज़रबे 2 के 4 पोर्शन और 1.5 3 का और 4 पोर्शन है। और ये मेरा ये केज है, इसका साइज़ जो है 3 ज़रबे 3.5। और ये माशाल्लाह मैंने बॉक्स तकरीबन उतार दिए हैं सब पेयर के, बस ग्रीन रिंग नेक के और रा के इनके लगे हुए हैं। कुछ रा का एक पेयर है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें माशाल्लाह इनके मैंने ना 2 क्लच ले लिए हैं। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह ज़रूर बोलें, इसके मैंने 2 क्लच ले लिए हैं और सेल कर लिए हैं। तीसरे क्लच के लिए देखें रेडी है, शायद आ जाए। तो हर सीज़न ये तकरीबन 2 क्लच ही देते हैं। पहले दूसरा दिखाया था वो पहले नंबर वाला, ये दूसरे नंबर का है ग्रीन रिंग नेक का पेयर माशाल्लाह। एक ये पेयर है, इसके भी 2 क्लच सेल हो चुके हैं और तीसरा क्लच शायद दे दे, तो वो तो अल्लाह के ऊपर है। ये देखें माशाल्लाह। और आगे दिखाता हूँ मैं आपको रा का पेयर, उसके नीचे एग्स आए हुए हैं। ये देखें ये पेयर, तो 3 एग्स थे माशाल्लाह, फर्टाइल एग हैं। दिखाता हूँ आपको माशाल्लाह। ये देखें फीमेल बैठी हुई है, डिस्टर्ब नहीं करते इसको। ये देखें, और ये रा का मेल बाहर आ गया। और इसके अलावा ये येलो रिंग नेक का पेयर अल्हम्दुलिल्लाह, इसका फर्स्ट क्लच आया है और एक चिक्स निकला था, एक्सपायर हो गया था। फर्स्ट सीज़न था मेरे पास इसका, तो दोबारा आएगा तो इंशाल्लाह फिर भाइयों को मैं वीडियो सेंड करता हूँ इंशाल्लाह। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें। ये देखें माशाल्लाह ये मेरे घर के अपने पट्टे हैं जो तकरीबन सेल्फ हो चुके हैं। सेल्फ क्या है, ये तो 6-7 महीने के हैं। ये भी जो मैंने रोके हुए हैं, इनमें जो घूम रहे हैं पारबिलू इनो है, तो जो 2 बिलू फिशरी वो भी स्प्लिट इनो है। ये देखें, और ये भी देखें अल्बिनो ब्लैक एक ही पेयर हैं, तो माशाल्लाह एक ये पेयर है, तो एक ये अल्बिनो ब्लैक एक का पेयर है। इसके नीचे 2 चिक्स सेल्फ हो चुकी हैं। ये देखें ये 2 चिक्स सेल्फ हो चुके हैं, ये ब्रीडर पेयर। और इसके अलावा ये छोड़े हुए हैं, ये अल्बिनो रेड है ये है। इसके नीचे एक क्रीमिनो और रोजी कोली में ओपलाइन रेड हुड एक के साथ है पीस। और एक ये पेयर है, इसके नीचे ये 2 अल्बिनो ब्लैक के जो है ना चिक्स तकरीबन कवर हो चुकी हैं, सेल्फ होने के करीब हैं ये।